अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको लैंचकू का लेसन नंबर 1 करके दिखाएंगे। फरहान अजीज को गौर से देखिएगा, बहुत ही आसान है। फरहान अजीज कीजिए सर। ओके स्टार्ट। ये ओपनिंग है और ये 1 स्टेप है। गौर से देखिएगा, फरहान जब ओपनिंग करके दिखाएं स्लो स्पीड में। ओपनिंग और 1 स्टेप 1। बहुत ईजी है, गौर से देखिए। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को, ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो जल्द से जल्द मिल सके। वाह। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हमारा लेसन नंबर 2 होगा। हसनैन सर आपको करके दिखाएंगे। बहुत ईजी है, गौर से देखिएगा वीडियो को। ओके जी सर। वाह स्टार्ट। ये हमारा पिछली वीडियो का लेसन था। जिन्होंने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी उसको गौर से जाके देख लीजिए, ताकि अगले लेसन सीखने में आपको आसानी हो। तो आज का हमारा नया लेसन है लेसन नंबर 2। लेसन सर करके दिखाइए। लेसन नंबर 2, यहाँ पे बाहर एक राउंड देना है और अंदर राउंड और अप, राउंड और डाउन, राउंड अप, राउंड डाउन। इजी, बहुत ईजी है। गौर से देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि हमारी आपको आने वाली वीडियो जल्द से जल्द मिल सके। ओके वाह। आज हमारा लेसन नंबर 3 होगा। गौर से देखिएगा, बहुत ही आसान है। लेसन इजी। स्टार्ट। ये हमारी पिछली वीडियो के लेसन से 2 लेसन जो है हम 2 पिछली वीडियो जो यूट्यूब पे चला चुके हैं, वो गौर से देखिए, ताकि आपको ये जो दूसरे लेसन है ताकि आसानी से देख सकें। ओके शुरू से कीजिएगा। स्टार्ट। ये ओपनिंग 1 2 3। गौर से देखिए, आप से कीजिएगा। यहाँ हमारा आज का लेसन है 1 2 3 8 2 3 स्टॉप। बहुत ही ईजी है, गौर से देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आपको आने वाली वीडियो हमारी जल्द से जल्द मिल सके। ईजी। वाह स्टार्ट। 1 2 इधर देखो मेरी बेटी। 3 4 5 6 7 8 9 इधर 11 12 13